हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और बेल बटन दबाना ना भूलें। राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर राजनांदगांव संस्कारधानी का नाम रोशन करता हुआ स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया राजनांदगांव का ट्रेनिंग सेंटर बच्चों की खेल प्रतिभाओं को निखारने एवं उनका खेल में भविष्य बनाने निरंतर अग्रसर स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया ट्रेनिंग सेंटर राजनांदगांव के बच्चों ने अपनी खेल प्रतिभा दिखाकर राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय खेलों में स्वर्ण पदक, रजत पदक एवं कांस्य पदक प्राप्त कर राजनांदगांव संस्कारधानी का नाम रोशन किया। जहां एक ओर बच्चे मेडल जीत रहे हैं, वहीं दूसरी ओर इसी खेल के माध्यम से सैकड़ों बच्चे प्रशासनिक सेवा में पदस्थ हैं। राजनांदगांव दिग्विजय स्टेडियम में संचालित साई का ट्रेनिंग प्रोग्राम 12 महीना सक्रिय रहता है। यहाँ पर देश के सभी राज्यों से बच्चे प्रशिक्षण प्राप्त करने आते हैं। बचपन में खेला करते थे तो बास्केटबॉल जैसे गेम को खेलने का प्रशिक्षण हुआ करता था और वहीं से जब हम सोचा करते थे कि जब हम सक्षम हो जाएंगे तो इन बच्चों के लिए बहुत कुछ करेंगे और आज हम कर रहे हैं, उससे हम थोड़ा बहुत संतुष्टि मिल रही है। तो से पूछना चाहता हूँ कि आज ये स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया का जो प्रशिक्षण शिविर लगा है उसके संदर्भ में आपके क्या विचार हैं? भारत सरकार का भारतीय खेल प्राधिकरण एक बहुत ही अच्छा स्कीम है जिसके द्वारा जो हमारे खेल के क्षेत्र में होनहार बच्चे हैं उनको एक मौका मिलता है अपने आप को प्रूव करने का, अपने आप को इंडिया के लिए रिप्रेजेंट करने का। और स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया ट्रेनिंग सेंटर खिलाड़ियों को चयनित करके यहाँ पे ट्रेनिंग दे करके उनको जो भी बेस्ट पॉसिबल इंफ्रास्ट्रक्चर है, जो भी बेस्ट पॉसिबल उनको किट प्रोवाइड करके उनको देश के लिए तैयार करती है और देश का प्रतिनिधित्व करने के लिए वो तैयार करती है ताकि हमारा देश अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे बहुत सारे मेडल जीत सके। कौन कौन से राज्य से यहाँ पर बच्चे प्रशिक्षण प्राप्त करने के लिए आएंगे? अब चूँकि पूरे देश में और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे राजनांदगांव एक ऐसा सेंटर बन गया है जहाँ पे हर खेलकूद के प्रेमी की निगाह है, क्योंकि इसने पिछले 12-13 साल में काफ़ी आगे कदम बढ़ा है जिसका लेवल राष्ट्रीय से ऊपर के अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर हो गया। तो पूरे देश की निगाहें, पूरे देश की खेल अकादमियों की निगाहें और ख़ास तौर से खेल प्रेमियों की निगाहें यहाँ पर हैं, जिसमें मुख्यतः राजस्थान, मध्य प्रदेश, हरियाणा, केरल, तेलंगाना, उत्तराखंड और मध्य प्रदेश के अलावा उत्तर प्रदेश और बिहार के भी काफ़ी संख्या में यहाँ पे खिलाड़ी हैं। ये दोनों ही विंग में गर्ल्स और बॉयज़, क्योंकि राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय प्रतिभाएँ यहाँ से निकल रही हैं और शिल्पकार राजेश्वर राव अथक परिश्रम से अपने आप को और यहाँ बहुत अच्छा व्यस्त रख रहे हैं। सर, मैं आपसे राजनांदगांव के अलावा और कौन कौन से राज्य में ट्रेनिंग सेंटर है? इस भारतीय खेल प्राधिकरण यानी स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया का चूँकि हर खेल में दखलंदाजी है और उनका पूरा मानक बना हुआ है, तो उसमें अब मान के चलिए राजस्थान के अलावा, बेंगलोर के अलावा, गांधीनगर गुजरात के अलावा ये साइंस सेंटर राजनांदगांव और ये जबलपुर का बॉयज़ सेंटर साई का वो काफ़ी फेमस है। सर, स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया का ट्रेनिंग जो सेंटर है राजनांदगांव में, ये कब से संचालित है? राजनांदगांव में साई ट्रेनिंग सेंटर 2001 से संचालित है और यहाँ शुरुआत में बास्केटबॉल, वॉलीबॉल और हॉकी के लिए सेंटर स्टैब्लिश हुआ था। उसके पश्चात अभी वर्तमान में राजनांदगांव में कबड्डी गर्ल्स, हॉकी गर्ल्स और बास्केटबॉल बॉयज़ एंड गर्ल्स का रेजिडेंशियल और डे बोर्डिंग स्कीम। सर, इनको सुविधाएं क्या क्या उपलब्ध कराई जाती हैं बच्चों को? साई द्वारा प्रदत्त वैसे समस्त सुविधाएं जो रेजिडेंशियल स्कीम है वो सारी दी जाती है, जैसे उन बच्चों का रहने की व्यवस्था, खाने की व्यवस्था, इंश्योरेंस उन बच्चों का होता है, किट पर जो एक्सपेंसेस होते हैं। इसके अलावा एजुकेशनल एक नॉमिनेटेड फ़ी है एजुकेशन की
वो दी जाती है, जबकि डे बोर्डिंग स्कीम में बच्चों को स्टाइपेंड दिया जाता है। साथ ही साथ बाकी सारी फैसिलिटीज़ वही होती है जो। सर अब तक यहाँ पर कितने बच्चे प्रशिक्षण प्राप्त कर चुके हैं? जब से मेरा पोस्टिंग 2001 से यहाँ है, बास्केटबॉल में 750 से ज़्यादा बच्चे होंगे जिन्होंने राष्ट्रीय प्रतियोगिताओं में स्वर्ण, रजत या कांस्य पदक प्राप्त किए हैं। इसके अतिरिक्त 75 से ज़्यादा बच्चे होंगे जिन्होंने अंतर्राष्ट्रीय प्रतियोगिताओं में देश का प्रतिनिधित्व किया है, और कई बच्चे हैं जिन्होंने भारतीय टीमों के कैंप में भाग लिया है। और यह भी देश का नंबर 1 बास्केटबॉल का सेंटर में गिना जाता है जो साई वाइज है। यहाँ के बच्चों ने लगातार अंतर्राष्ट्रीय और राष्ट्रीय स्तर पर बहुत अच्छा प्रदर्शन किया है, और लगभग 100 से ज़्यादा बच्चे होंगे जिन्होंने रेलवेज़ और आर्मी में जॉब भी पाई है खेल कूद से। और आने वाले समय में ये सेंटर और अच्छा होने वाला है, क्योंकि खेलो इंडिया की कई योजनाएं हैं जो देश भर में लागू की जा रही है। उसी योजना के तहत यहाँ राजनांदगांव में अभी स्कूल गेम फेडरेशन ऑफ इंडिया भी 2020 में वर्ल्ड 3-on-3 स्कूल बास्केटबॉल चैम्पियनशिप का आयोजन कर रहा है। इसके अलावा 2021 में भी वर्ल्ड स्कूल बास्केटबॉल चैम्पियनशिप राजनांदगांव में होना प्रस्ताव। सर मैं ये जानना चाहता हूँ कि आपने इतना अच्छा प्रशिक्षण यहाँ पर बच्चों को दिया जा रहा है, लेकिन यहाँ पर मैं देखता हूँ कि यहाँ पर उनके अनुकूल ग्राउंड की व्यवस्था नहीं है, तो ऐसे में आप प्रशिक्षण कैसे देते हैं बच्चों को? नॉमिनली मेरे को जो लगता है कि इंडिया के वन ऑफ द बेस्ट इंफ्रास्ट्रक्चर अभी हमारे पास राजनांदगांव में उपलब्ध है बास्केटबॉल स्कूल, क्योंकि कई स्कूल हैं, जैसे युगांतर पब्लिक स्कूल अभी CBSE नेशनल चैम्पियनशिप हो या इंटरनेशनल चैम्पियनशिप हो, कई सालों से इंटरनेशनल चैम्पियनशिप में भी पार्टिसिपेट कर रहा है, और नेशनल चैम्पियनशिप में लगातार गोल्ड मेडल बॉयज़ और गर्ल्स में जीत रहा है। DPS एक स्कूल है, वो भी अंडर 17 एज ग्रुप में CBSE का नेशनल चैम्पियन है। तो मुझे लगता है कि जितनी फैसिलिटीज़ राजनांदगांव में है, हाँ अभी आप जो देख रहे हैं यहाँ, क्योंकि पूरा स्टेडियम नया बना है, लगभग 60 करोड़ का नया स्टेडियम बन रहा है। हमारे पास एक ऐसा स्टेडियम था देश का जो रेगुलर एक्टिविटी उसमें होती थी। अदरवाइज़ कई जगह इंडोर स्टेडियम बन जाते हैं, पर उनका फीस स्ट्रक्चर या जो भी है इस टाइप का होता है कि उसमें गेम्स की एक्टिविटी कम होती है और अदर एक्टिविटी ज़्यादा होती है। पर राजनांदगांव एक ऐसा सेंटर था जिसमें गेम्स की एक्टिविटी लगातार हुई है। आप ये बोल सकते हैं 24/7 या 365 डेज यहाँ रेगुलर बास्केटबॉल की प्रैक्टिस होती रही है। सर मैं ये जानना चाहता हूँ आपसे कि राजनांदगांव में खेल के प्रति अनुकूल वातावरण है? राजनांदगांव वैसे खेल नगरी के नाम से पूरे देश में प्रचलित है। ये राजनांदगांव कई वर्षों से हॉकी की नर्सरी के नाम से भी प्रचलित है। तो यहाँ पर अभी ये 2 मुख्य गेम हैं, बास्केटबॉल और हॉकी, जो पूरे देश में और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर राजनांदगांव की पहचान बनाए हुए हैं। वैसे यहाँ पर नक्सली वारदात की बहुत सारी घटनाएं होती हैं, और बहुत सारे जो नक्सली एरिया में जो रहते हैं ग्रामीण, उनकी नक्सली द्वारा हत्या कर दी जाती है, तो उनके बच्चे अनाथ हो जाते हैं। तो उनको खेल प्रशिक्षण की यहाँ पर कुछ आपके द्वारा व्यवस्था की गई है? अभी राजनांदगांव पूरे देश में साई का एक यूनिक सेंटर है, जिन्होंने लगातार पिछले 10 साल से हम लोग इस क्षेत्र में कार्य कर रहे हैं। ट्राइबल एरिया के बच्चों पे काम कर रहे हैं। थ्रू आउट ईयर हम लोग अलग अलग टाइम पे साई के द्वारा भी और मैं व्यक्तिगत भी टैलेंट हंट प्रोग्राम चलाता हूँ। उनमें से हम लोग बच्चों को सिलेक्ट करके लाते हैं, स्पेशली जिनके पेरेंट्स इन घटनाओं में उनकी मृत्यु हो गई है, उन बच्चों को भी हम यहाँ ला के रेगुलर ट्रेनिंग देते हैं। उनमें से कई बच्चे राष्ट्रीय प्रतियोगिताओं में पदक भी जीत रहे हैं और अंतर्राष्ट्रीय प्रतियोगिता में भी भाग ले रहे हैं। मैं स्पेशली इस मामले में युगांतर पब्लिक स्कूल के मैनेजमेंट और DPS के मैनेजमेंट को धन्यवाद देना चाहूँगा। युगांतर ने तो पिछले 2002 से लेकर अभी तक इसी प्रकार के बच्चों को निःशुल्क अपने हम जो बच्चों को सिलेक्ट करके लाते हैं, इनिशियली उनको युगांतर स्कूल में रखते थे। अभी पिछले 3 साल से DPS ने भी उस पर जो कि स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया ट्रेनिंग में महिलाओं को प्रशिक्षण दे रही हैं, और यहाँ की जो महिला टीम है यहाँ पर राष्ट्रीय स्तर पर जो खेलने जाती है, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जो खेलने जाती हैं, उसमें आप कोच के रूप में उनके साथ जाते हैं। तो मैं राधा राव जी आपसे ये जानना चाहता हूँ कि यहाँ पर जो लड़कियाँ ट्रेनिंग ले रही हैं, तो उनके लिए क्या सुविधाएं आप लोग उपलब्ध कराते हैं?
सुविधा की बात है तो हम पूरी तरीके से ध्यान रखते हैं कि लड़कियों को स्पोर्ट्स से रिलेटेड या रहने से रिलेटेड सारी सुविधाएं मिल जाए और ट्रेनिंग की भी सुविधा, रहने की, खाने की, हर चीज़ का ध्यान दिया जाता है और हमारी तरफ से बेस्ट किया जाता है लड़कियों के लिए सुविधा के लिए। और रही बात सुरक्षा की बात है, जो सुरक्षा के लिए भी हम पूरा ध्यान दिया जाता है। वार्डन है अलग से, ग्राउंड में भी पूरा ध्यान दिया जाता है कि बच्चे सुरक्षित रहें, इधर उधर ना जाएं। और ट्रेनिंग की बात है तो ट्रेनिंग हमारी तरफ से सुबह 4 घंटा, शाम को 4 घंटा दिया जाता है। हमारा चैनल एक बच्चों पर फोकस किया जाता है। तो मैं राधा राव जी आपसे ये जानना चाहता हूँ कि अभी तक के महिला और लड़कियों की टीम में कौन कौन सी पदक या राष्ट्रीय स्तर पे जो बास्केटबॉल जीती है? हमारे पास हर एज ग्रुप के बच्चे हैं, जैसे अंडर 14 होते हैं, 17 होती है, 19 होती है और मैक्सिमम 17 हो 19 हो। जैसे अभी हाल ही में पिछले 1 महीना पहले, 2 महीना पहले अंडर 14 का नेशनल हुआ था जिसमें हमारे गर्ल्स और बॉयज़ दोनों गोल्ड मेडल जीते थे। वैसे ही हर एज ग्रुप में हमारे बच्चे गोल्ड मेडलिस्ट हैं, सिल्वर मेडलिस्ट हैं। हमारे पास हर साल लगभग 100 से ऊपर गोल्ड और सिल्वर मेडल्स रहते हैं। ऐसे भी कुछ बच्चे हैं जिन्होंने भारत सरकार की संस्थाओं में सेवारत हैं। बहुत से बच्चे हैं, मोर देन 200 बच्चे हैं जो सेंट्रल गवर्नमेंट की स्कीम में, मैक्सिमम रेलवे में हैं और कुछ बच्चे ऐसे हैं जो आर्मी में हैं। कुछ बच्चे ऐसे जो स्टेट गवर्नमेंट में उत्कृष्ट खिलाड़ी भी डिक्लेयर हुए हैं और स्टेट गवर्नमेंट की भी नौकरी कर रहे हैं। तो नौकरी की यहाँ कमी नहीं है क्योंकि जम के मेहनत होती है और बच्चे 100% नौकरी में लगते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।